हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप रूखी सूखी खांसी से या फिर खांसी के द्वारा होने वाली सिर दर्द, बदन दर्द से कैसे मिनटों में छुटकारा पा सकते हैं। इस वीडियो के जरिए हम आपको एक ऐसा काढ़ा बनाना सिखाएंगे जिसके जरिए सिर्फ और सिर्फ 5 से 10 मिनट के अंदर आप अपनी खांसी से निजात पा सकते हैं। और अगर खांसी की वजह से आपका बदन दर्द हो रहा है, आपका सिर में दर्द हो रहा है, तो उसको किस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। इसमें आपको घरेलू सामान की ज़रूरत है। कुछ भी सामान आपको विशेष बाजार से नहीं लेके आना है, घर में ही आप इसको 1-2 मिनट में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं किस तरीके से आपको इस काढ़े को बनाना है। सबसे पहले हमने 1 गिलास पानी लेना है। अब इसको ऑन कर लेते हैं। इसको धीमी आंच पे हमने बॉयल होने देना है। इसमें हम डाल देंगे 5 से 7 लौंग। देखिए, लौंग जो है वो धीरे धीरे अपना जो गुण है वो पानी में छोड़ना शुरू कर देगा। जैसे जैसे ये धीमी आंच पे बॉयल होने लगेगा, वैसे वैसे लौंग का रस इस पानी में मिलना शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे यह पानी, लौंग का पानी बनता चला जाएगा। अब इसमें एक चीज़ हम और ऐड करेंगे, लेकिन उससे पहले आप देख सकते हैं यह पानी धीरे धीरे उबलना शुरू हो चुका है। थोड़ा सा इसको और बॉईल होने देंगे ताकि अच्छे से जो लौंग है उसका रस पानी में मिल जाए। वीडियो में ये वाइट ज़रूर लग रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा रस जो है इसमें घुल चुका है। अब इसको बंद कर देंगे और थोड़ा सा इसको ठंडा होने देंगे। ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है। उससे पहले हम इसको गिलास में डाल लेते हैं। अब हम इस पानी को गिलास में डाल लेंगे। आप छानने की सहायता से इसको छान सकते हैं या फिर वैसे ही लौंग को साइड में करके पानी को गिलास में डाल सकते हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से लौंग का पानी हमें तैयार है। ये शहद हर किसी के घर में उपलब्ध होता है और इसको अब हम 1 चम्मच इसमें ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं किस तरीके से हमारा जो विशेष काढ़ा है वो बनकर तैयार है। इसको हल्का सा ठंडा होने दें ताकि यह पीने लायक बन जाए। और उसके बाद आप एक एक घूंट करके बैठ के पीना है आपने। ध्यान रखिए, इसको खड़े होके आपने नहीं पीना, एक एक घूंट करके पीना है और बैठ के पीना है। आप कुछ ही देर में देखेंगे कि किस तरीके से आपकी जो खांसी थी, जो सूखी खांसी थी या फिर गीली खांसी थी, और खांसी की वजह से जो सर में दर्द हो रहा था, बदन में दर्द हो रहा था, आँखों में दर्द हो रहा था, वो किस तरीके से गायब हो गया है। दोस्तों, ये बहुत पौराणिक नुस्खा है और हर जगह विचलित है। आप बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के आँख मीच कर इस नुस्खे को आजमाकर अपनी खांसी से निजात पा सकती है। वीडियो कैसा लगा बताने के लिए कमेंट जरूर करें। पसंद आए तो लाइक करें और ज़रूरतमंद तक शेयर करें। हम फिर मिलेंगे आपसे किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।